क्या आप जानते हैं कि जब नमाज में हम अत्ताहियातो पढ़ते हैं तो इसके क्या मीनिंग्स हैं और ये क्यों पढ़ी जाती है? अत्ताहियातो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की बातचीत है। जब वो मेराज पर गए थे, जब अल्लाह ने हमारे प्यारे नबी को उनसे मिलने के लिए बुलाया था, तो जैसे ही हमारे नबी पहुंचते हैं तो अल्लाह के पास, तो वो कहते हैं अत्ताहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, बेशक तमाम तारीफ़ें और दुआएं सिर्फ अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह ताला जवाब में कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, जिसका मतलब है सलाम हो हमारे प्यारे नबी पर और अल्लाह की रहमत और बरकत हो। तो फिर जवाब में हमारे प्यारे नबी कहते हैं